देखो, आज हमने एक नई ऑटो का पीछे का खोला हुआ है जो आवाज़ कर रहा था। कस्टमर बार बार कंप्लेन कर रहा था कि भाई गाड़ी आवाज़ कर रही है। और आज जब हमने गाड़ी खोली तो पीछे का जम इसका बिल्कुल ख़त्म था। ये आप देखो, ये कितना फ्री जा रहा है, बिल्कुल खाली है। गैस में सब कुछ निकल चुका है। अभी इसमें हम दूसरा काबुली शाकर डालेंगे। शुक्रिया।